हरे कृष्ण। बाढ़ देखने में हम लोगों को बहुत मजा आता है, पर बाढ़ पीड़ित क्या होती है, उनका दर्द क्या होता है, शायद ये हम नहीं समझ पाएंगे। इस समय वृंदावन, जो कि ठाकुर जी की निज लीला स्थली है, संपूर्ण जलमग्न हो चुका है। कई सैकड़ों हजारों लोग भीषण बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। लोग अपने घरों में कैद हो चुके हैं। ना तो लोगों के पास पीने के लिए स्वच्छ पानी है, ना तो उनके पास जरूरत सामग्री है। इस समय हमारी भक्ति परिकर की टीम सभी तरफ से उन लोगों तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं। दिन रात एक कर कर उन तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं जो इस बाढ़ को झेल रहे हैं। हम और आप उनकी दर्द का अंदाजा नहीं लगा सकते। तकरीबन 4 से 5 घंटे हो गए। बहुत कुछ सीखने। ये देख रहे मकान देख रहे, फर्स्ट फ्लोर पूरा डूबा हुआ है। लोगों को पानी चाहिए। अभी पूरा घर में इतना पानी आ गया और बिना टीम वर्क के काम नहीं हो सकता। अभी काम नहीं हुआ। जय जय श्री राधे।